नेक्स्ट बाइक की बात करें तो हमें निंजा 1000 मिल जाती है, जो कि देखने में बहुत ही अच्छी लग रही है। इसकी प्राइस की बात करें तो ये एक शोरूम। हाय फ्रेंड्स, आज मैं आया हूँ कावासाकी के शोरूम में। अगर आप सुपर बाइक का नाम लेते हो तो कावासाकी का नाम ना ऐसा हो ही नहीं सकता। यहाँ पे बहुत सारी सुपर बाइक्स है, आज मैं उसके प्राइस और डिटेल बताने वाला हूँ और साथ में उसका एग्जॉस्ट साउंड भी सुनाने वाला हूँ, जो कि आपको देख के बहुत ही मज़ा आने वाला है। और अगर आप सुपर बाइक लवर हो तब तो आपको बहुत ही अच्छा लगने वाला, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है। तो चलते हैं शोरूम के अंदर। तो मैं अंदर पहुंच गया हूं, आप लोगों को एक बार लुक दिखा देता हूं कौन कौन सी बाइक है यहाँ पे। पहली बाइक आपको मिल जाती है निंजा 300। इसका प्राइस की बात करें तो ये शोरूम प्राइस 2,98,000 है और ऑन रोड आपका टोटल हो जाएगा 3,74,176 रुपये। और कलर ऑप्शन की बात करें तो इसमें आपको 3 कलर मिल जाते हैं, ग्रीन, ब्लू एंड ब्लैक। और आगे चलते हैं एंड आगे जाने के बाद हमें निंजा 650 ये ग्रीन कलर मिल जाता है। इसकी एक शोरूम प्राइस 5,99,000 है और ऑन रोड आपका टोटल हो जाएगा 7,25,656 रुपये। ये ग्रीन कलर है और इसमें ब्लैक कलर भी आता है आपको। ये हमारा ब्लैक कलर हो गया। और ब्लैक कलर की बात करें तो ये शोरूम प्राइस हो जाएगा 5,89,000 और ऑन रोड प्राइस आ जाएगा इसका 7,14,020 रुपये। ये ब्लैक कलर आपका। और नेक्स्ट आगे चल के हम बात करते हैं तो आपको यहाँ पे निंजा ZX10R मिल जाता है, जिसका एक शोरूम प्राइस 13,99,000 है एंड ऑन रोड प्राइस हो जाएगा आपको 60,73,000। इसमें कलर की बात करें तो सिर्फ आपको ग्रीन कलर ही मिलता है, एक ही कलर ऑप्शन इसमें। तो हम आगे चलते हैं अभी। ये नेक्स्ट बाइक आपके सामने आ जाती है कावासाकी Z900। ये 2020 का ही मॉडल है, अभी नई आई है ये। इसकी एक शोरूम प्राइस करें तो 7,99,000 है, ऑन रोड हो जाएगी 10,62,000। इसमें कलर की बात करें इसमें 2 कलर ऑप्शन है, इसमें ग्रीन एंड ब्लैक है एंड मैट ब्लैक एंड रेड कलर, 2 कलर ऑप्शन अवेलेबल है। ये आपको ये सारी बाइक सेम ही वही मिल जाती है आपको। आगे चल के हम देखते हैं। ये अगली बाइक हमारी Z650 है। इसका एक शोरूम प्राइस 5,69,000 है और ऑन रोड की बात करें तो ये आपको 6,94,000 को पड़ जाएगी। इसमें कलर की बात करें तो इसमें सिर्फ एक ही कलर ऑप्शन है, सिर्फ ब्लैक कलर। तो हम आगे चलते हैं अभी। तो यहीं पे हमें एक और बाइक मिल जाती है, ये वर्सेस 300 मिल जाती है, जो कि दिखने में काफ़ी बड़ी लग रही है। इसकी प्राइस की बात करें तो ये एक शोरूम 4,69,000 है और ऑन रोड आपको पड़ जाएगा 5,77,000। इसमें कलर की बात करें तो इसमें सिर्फ ग्रीन कलर अवेलेबल है। इसका ब्लैक कलर आप लोगों को दिख रहा होगा, लेकिन ये कस्टमर के चॉइस से पेंट किया गया है ब्लैक कलर। चलते हैं हम आगे। नेक्स्ट बाइक की बात करें तो ये वोल्कन एस है 650। प्राइस की बात करें तो ये एक शोरूम 5,45,000 है और ऑन रोड ये पड़ जाएगा 6,69,000। और कलर की बात करें तो इसमें आपको ऑरेंज, ग्रीन, ब्लू एंड वाइट कलर मिल जाता है आपको। नेक्स्ट बाइक की बात करें तो वर्सेस 650 है। एक शोरूम प्राइस 6,69,000 है और ऑन रोड प्राइस आपको 8,06,000 पड़ जाएगा। इसमें कलर की बात करें तो इसमें सिर्फ आपको ग्रे कलर ही मिलता है। नेक्स्ट बाइक की बात करें तो आपको ये 2019 का मॉडल है Z650। इसका एक शोरूम प्राइस 5,69,000 है और ऑन रोड हो जाएगा 6,94,000। इसमें सिर्फ आपको ब्लैक कलर ही अवेलेबल है और सेकंड भी सेम ही बाइक है। इस बाइक की बात करें तो ये भी 2019 का मॉडल है, Z900 है। इसका एक शोरूम प्राइस 7,69,000 है, ऑन रोड पर जाएगा आपको 10,09,000। इसमें कलर की बात करें तो इसमें रेड, ब्लैक और वाइट 3 कलर ऑप्शन आपको मिलते हैं। नेक्स्ट बाइक की बात करें तो हमें निंजा 1000 मिल जाती है, जो कि देखने में बहुत ही अच्छी लग रही है। इसकी प्राइस की बात करें तो एक शोरूम 10,29,000 आ जाएगा और ऑन रोड देखेंगे तो 12,56,000 की ये बाइक है। और इसमें कलर ऑप्शन आपको ब्लैक, ग्रीन और सिल्वर कलर 3 ऑप्शन मिल जाते हैं कलर ऑप्शन। ये आपका सिल्वर कलर ऑप्शन इस साइड में ही है, मैं दिखा देता हूँ आप लोगों को।
हाँ तो भाइयों, यहाँ तक वीडियो देखा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। और मैंने बोला था इस वीडियो में सब सारे बाइक का एग्जॉस्ट साउंड सुनाने के लिए, लेकिन आप लोगों को नहीं सुना पाया क्योंकि यहाँ पे सारी बाइकों में बैटरी कनेक्टेड नहीं है, तो ये बाइक अभी रेडी नहीं है। तो मैं ट्राई करूँगा कि नेक्स्ट वीडियो में आपको इसके एग्जॉस्ट साउंड सुना पाऊँ। तो फिर आज के लिए इतना ही। मैं ऐसे नए नए अपडेट लेके आता रहता हूँ, तो आप लोग प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। मैं आप लोगों को मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।